बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं सलीम अहमद और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं सिटी ऑटो। आज हमारे पास जो गाड़ी आई है वो है सुजुकी स्विफ्ट 2022 मॉडल है। उसके अंदर कस्टमर ने हमको ये बताया है कि इसके अंदर जो है ब्रेक दबाने में कुछ नॉइज़ आ रही है, तो और मैंने काफ़ी जगह पे दिखाया है। तो आज हमारा इसी पे काम होने वाला है और हम आपको एक एक बात शेयर करेंगे और दिखाएंगे कि इसके अंदर क्या मसला निकलता है। तो चलिए गाड़ी की तरफ और आपको दिखाते हैं कि इसके अंदर क्या मसला है। दोस्तों, हम गाड़ी में आ गए और इसकी हम ड्राइव करके देखते हैं इसके अंदर क्या मसला है। ठीक है, स्टार्ट करते हैं गाड़ी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अभी मैं दबा रहा हूँ तो इसमें साउंड आ रहा है। इसको हम चला के भी देखते हैं इसके अंदर क्या मसला है। तो हमारी टेस्ट ड्राइव जो है जारी है और हमें इसके अंदर जो है कुछ ब्रेक मारने में आवाज़ आ रही है। तो अब हमें ये डिसाइड करना है कि ये आवाज़ जो है इसकी आगे से आ रही है या पीछे से आ रही है। तो फिर हम जब डायग्नोस कर लेंगे तो फिर इसके ऊपर हम काम करेंगे और सारी चीज़ आपके साथ शेयर करेंगे। वीडियो के साथ जुड़े रहिएगा। तो दोस्तों, आप जैसा कि देख रहे हैं मैं टेस्ट ड्राइव के ऊपर हूँ और मुझे कुछ आवाज़ जो फील हो रही है वो पिछले व्हील के ऊपर फील हो रही है। तो अब हम इसको थोड़ा सा और डायग्नोस करते हैं, थोड़ा सा कंफर्मेशन करने के बाद फिर जो है हम इसका काम खोलेंगे और आपको दिखाएंगे उसके अंदर। ये देखिए, ये आवाज़ महसूस कर सकते हैं आप कैसे आ रही है। दरवाज़ा खुलने की आवाज़ आ रही है, चर्र करके आवाज़ आ रही है ब्रेक में। बस आवाज़ महसूस करें आप, ये आवाज़। ये देख रहे हैं, ये फॉल्ट दूर नहीं हो रहा है इसका। इसी फॉल्ट की वजह से गाड़ी आई है और इंशाअल्लाह इसको दूर करने की भरपूर मेहनत करेंगे। तो दोस्तों, आप लोगों ने देख लिया होगा कि आवाज़ आपको आवाज़ सुनाई दी हो। तो हमने ये डिसाइड किया है कि इसके पिछले व्हीलों के अंदर आवाज़ है। इसके हम दोनों पिछले व्हील खोलेंगे और देखने ये डिसाइड करेंगे अब हम इसकी क्या चीज़ चेंज करेंगे। तो अब हम वर्कशॉप पे चलते हैं और वर्कशॉप पे चलने के बाद बाकी वीडियो आपको हम दिखाएंगे। सफाई कर लियो ड्रम जाना। तो दोस्तों, ये हमने ड्रम इसके निकाल लिए हैं। ये इसके ब्रेक शू हैं और ये इसकी प्लेटें हैं। तो अब हमने ये पूरा नया सेट मंगाया है। ये देखिए, ये ड्रम पुराने हैं ये वाले और ये ड्रम जो है इसके नए हैं और ये ड्रम इसके अंदर हम रिप्लेस करेंगे। और ये इसकी काबली प्लेटें हैं। ठीक है, ये हम सब निकाल देंगे और इसके अंदर ये पूरा सेट ये इसके अंदर डालेंगे। इंशाअल्लाह ताला हमारा फॉल्ट अल्लाह ने चाहा तो बिल्कुल दूर हो जाएगा। ठीक है ना। बाकी आपको सब तमाम चीज़ें शेयर करेंगे इंशाअल्लाह। आप वीडियो की तरफ देखते रहिएगा।
करके लगाई। बंग भरो। दबाओ। दोस्तों हमने इसका काम मुकम्मल कर लिया। हम टेस्ट ड्राइव पे जा रहे हैं और इसको देखते हैं जिस फॉल्ट के लिए आई थी गाड़ी, इसका फॉल्ट हुआ या नहीं। चलिए हम जा रहे हैं ड्राइव। तो दोस्तों हम इसकी रनिंग पर हैं अभी, और अभी तक तो ठीक है, कोई आवाज़ नहीं है। लेकिन कस्टमर का कहना ये है कि ये तकरीबन 40-50 किलोमीटर के बाद जो है दोबारा आना शुरू हो जाती है आवाज़। तो हम इसको अभी इनके हैंडओवर करेंगे गाड़ी को, और इंशाल्लाह 1-2 दिन बाद इस वीडियो को अपलोड करेंगे जब कस्टमर हमें ये बता देंगे कि गाड़ी हमारी बिल्कुल ओके हो गई है। तो दोस्तों आप लोगों ने, मुझे यकीन है कि आप लोगों ने वीडियो देख ली होगी। तो इस वीडियो के अंदर एक सबक ये है कि किसी भी काम को शुरू करने से पहले आप उसके पहले फॉल्ट को डायग्नोस कीजिए। अच्छी तरीके से डायग्नोस करने के बाद फिर उसके ऊपर आप काम कीजिए। तो ये गाड़ी वाले बहुत ज़्यादा परेशान थे, ये कई जगहों पे गए, इनका ये मसला हल नहीं हुआ। बहरहाल हमने इसको 100% डायग्नोस करने के बाद और माशाल्लाह वो गाड़ी बिल्कुल ओके हो गई। आज इस बात को तकरीबन 15 दिन हो चुके हैं और गाड़ी वाले ने ओके की रिपोर्ट दी। तो अब हम ये वीडियो अपलोड करेंगे। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो इसको लाइक कर लें, और आप मेरे चैनल पे अगर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस कर लें ताकि मेरी आने वाली वीडियो आपको बर वक्त हासिल हो सके। अस्सलाम वालेकुम।